हेलो फ्रेंड्स, ये है सोमकल्प मधु सिरप जो कि बहुत ही फेमस आयुर्वेदिक कफ सिरप है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल खांसी और जुकाम में किया जाता है। यह कैटको कंपनी द्वारा बनाया जाता है। एमआरपी इसकी 55 रुपीज़ होती है। 60 ml की यह बोतल होती है। इसमें दोस्तों अलग अलग प्रकार की जड़ी बूटियों का सेवन किया गया है। बहुत ही कम इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। ऐसी ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।